इससे क्या होगा कि जो खांसी है आपकी पीते सारी शांत होगी। गारंटेड कह रहा हूँ, ये पीते सारी ही शांत होगी। तो ये फार्मूला आप अपनाएं। आजकल जो मौसम चल रहा है, वायरल बुखार, खांसी, जुकाम, गला खराब, ऐसी प्रॉब्लम चल रही है। तो हमें जो खांसी है वो जल्दी हटती नहीं है। खांसी चाहे सूखी हो या बलगम वाली हो, तो उसको तुरंत कैसे बंद किया जाए, उसके लिए एक हम फार्मूला लेकर आए हैं आपके सामने। तो चलिए वो फार्मूला क्या है उसके बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं, हमने ये 5 चम्मच गुड़ लिया है। ये वाली चम्मच जो गुड़ लिया है, इसको बारीक बारीक हमने कद्दूकस कर लिया। 1 चम्मच जो हमने लिया अजवाइन, ग्रीन इलायची, छोटी इलायची, और ये 5 चम्मच हमने लिए हैं ये अदरक, ये भी हमने कद्दूकस कर लिया। और 1/4 लिया हमने काली मिर्च, और 1/4 लिया हमने हमारा जो पाकिस्तानी नमक होता है वो लिया, लाहौरी नमक जिसको कहते हैं। तो चलिए इस फार्मूले को हम अब रेडी करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमने ये कप ले लेना। एक बर्तन में 2 कप पानी लेना। गैस का फ्लेम ऑन कर देना। इसको उबाला जब आ जाए तो ये सारे का सारा मटेरियल इसमें डालना है। तो आप देख सकते हैं जो पानी में जो उबाल आ चुका है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारा अदरक है कद्दूकस किया 5 चम्मच वो डाल देंगे। अजवाइन डाल देंगे, काली मिर्च, पाकिस्तानी नमक 1/4 चम्मच, और ये 5 छोटी इलायची, और आखिर में ये हमारा जो गुड़ है जो 5 चम्मच लिया था वो डाल देंगे। इसको थोड़ा सा चम्मच से हिला देंगे। अब इसको जब तक उबालना है जब तक कि हमारा जो 2 कप का जो मग पानी है वो 1 मग ना रह जाए। तो देखिए 5 मिनट उबालने के बाद कुछ इस तरह से ये घोल तैयार हो जाएगा जी। इसको मैंने ठंडा कर लिया। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसको पुनेंगे। अब एक कपड़ा ले लेंगे, उसमें पुन लेंगे इसको। जो फार्मूला है ये खुद पे मैंने अपने पे भी आजमाया हुआ है जी, क्योंकि मुझे भी पीछे से वायरल बुखार हुआ था। उसके बाद जो खांसी वो हट नहीं रही थी, तो फिर मैंने इस फार्मूले से ही ये अपनी जो खांसी है वो सेट की है। तो चलिए इसको अब अच्छे से इसमें निचोड़ लेंगे। तो ये कुछ इस टाइप का ये सिरप तैयार हो जाएगा। ये कप सिरप टाइप वैसे ही तैयार हो जाएगा। और ये फार्मूला बहुत ही कारगर है, इतना कारगर है कि ये खांसी पीते सारी शांत हो जाएगी और 2-3 दिन में बिल्कुल समाप्त खांसी हो जाएगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जो बलगम शलगम है वो अपना वो भी प्रॉपर तरीके से पास हो जाएगा। एक स्टील के बर्तन में निकाला, मगर इसको कांच के बाउल में या कांच की शीशी में बॉटल में शिफ्ट कर लेना। आधी चम्मच जो लेना है, जो आधी चम्मच के करीब हमने ये लेना, और आधा कप जो पानी लेना थोड़ा सा गुनगुना, उसमें डालकर आप दिन में 2 बार या 3 बार ले लें। ज़्यादा खांसी है तो 3 बार ले लें, नहीं तो 2 बार ले लें। और इससे क्या होगा कि जो खांसी है आपकी पीते सारी शांत होगी। गारंटेड कह रहा हूँ, ये पीते सारी ही शांत होगी। तो ये फार्मूला आप अपनाएं और मम्मी पापा किचन को ऐसे ही प्यार देते रहें, और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाय।